फिल्मों में भूत प्रेत वाले ड्रामने सीन इतने क्रीपी क्यों लगते हैं? असल में इनका राज छुपा है साउंड डिजाइनिंग में। हॉरर मूवीज में 70% डर आवाजों से पैदा होता है। डोर क्रैकिंग, फुटस्टेप, विंड नॉइस, ये सब असल में रिकॉर्ड नहीं होते, बल्कि एक फोली आर्टिस्ट स्टूडियो में इन्हें रिक्रिएट करता है। जैसे दरवाजा चमराने की आवाज बनाने के लिए रस्टी चेयर जब मेटल हिंग घिसा जाता है, हड्डियां टूटने की आवाज के लिए सेली स्टिक तोड़ दी जाती है और भूत की क्रीपी फुसफुसाहट को कई लेयर्स में रिकॉर्ड करके मिक्स किया जाता है। फिर इन आवाजों को इको, रिवर्ब और पिच इफेक्ट के साथ ट्विक किया जाता है ताकि ऑडियंस के कान में सीधे डर का एहसास पहुंचे। और यही वजह है कि हॉरर फिल्मों में कभी कभी आवाजें सुनकर ही डर लगने लगता है।